बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे भाई और दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज मेरी वीडियो का टॉपिक है सीएनजी स्विच के ऊपर है। ये आपको इसकी आवाज़ आ रही है तो गाड़ी गैस पर स्टार्ट नहीं हो रही। ये स्विच आवाज़ देना शुरू कर गया, ये देखें आवाज़ आ रही है। तो आज मेरा टॉपिक इस पर होने वाला है, देखेंगे किस चीज़ में प्रॉब्लम है। तो अगर इस तरह का की आवाज़ आ जाए तो किस चीज़ में प्रॉब्लम होगा, क्योंकि अक्सर ये गाड़ियों में मसला आ जाता है। तो आज मेरा टॉपिक इस पर होने वाला है, तो वीडियो को एंड तक देखना है ताकि मेरे दोस्तों को सही समझ आ जाए। और जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, साथ बेल के बटन को ज़रूर एंटर किया करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको आसानी से मिलती रहे। ये आप देख सकते हैं गाड़ी स्टार्टिंग नहीं दे रही। जब हम स्टार्ट करेंगे तो गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। देखेंगे किस चीज़ में प्रॉब्लम है। ये आप देख सकते हैं स्विच इसकी ब्लैंक लगा रहा है तो गाड़ी बंद हो गई है। स्टार्ट होके फिर गाड़ी बंद हो जाती है, तो स्विच में इसकी आवाज़ आनी शुरू हो गई है। ये आप देख सकते हैं स्विच जब ऑन करते हैं तो आवाज़ देना शुरू कर जाता है। ये अक्सर गाड़ियों में, ज़्यादातर गाड़ियों में सीएनजी लगी हुई है। अगर इस तरह का प्रॉब्लम आ जाए तो उसकी किस चीज़ में प्रॉब्लम होगा, सबसे पहले ये चीज़ चेक करेंगे। ये एफआई गाड़ी है जी, सादी गाड़ी हो या एफआई। ये स्विच, ये आप देख सकते हैं कि स्विच आवाज़ देना शुरू कर गया है, तो इसको चेक करेंगे। तो स्विच आवाज़ देना शुरू कर गया है तो गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। तो ये अक्सर गाड़ियों में इस तरह का मसला आ जाता है। तो ये अक्सर स्विच इसका ब्लैंक कर जाता है, जिसकी वजह से सीएनजी में गाड़ी स्टार्ट नहीं होती। तो इसका किस चीज़ में प्रॉब्लम होगा वो अपने दोस्तों के साथ ये चीज़ शेयर करूँगा। तो इसकी थोड़ी सी किट मुश्किल जगह पर लगी है। गाड़ी कोई भी हो सकती है जिसमें सीएनजी लगी हुई है, इस तरह का प्रॉब्लम आ जाता है। तो मैं अपने दोस्तों के साथ ये मसला डिस्कस करूँगा, तो देखेंगे किस चीज़ में प्रॉब्लम आता है। ये किट सामने लगी हुई है, तो इसका अर्थ का प्रॉब्लम आता है। इस तरह का स्विच अगर आवाज़ देना शुरू कर जाए तो इसके अर्थ का प्रॉब्लम होता है। तो इसका अर्थ चेक करेंगे, उसके बाद मैं अपने दोस्तों को चेक करवाऊँगा। तो ये फ़र्क नज़र आया जी दोस्तों। ये इसका अर्थ ये आपको नज़र आ रहा है, ये ब्लैक वाली तार जो किट के साथ अर्थ लगता है ये टूटा हुआ है। तो जिसकी वजह से इसका स्विच, जो गैस का पेट्रोल का स्विच है, तो वो आवाज़ देना शुरू कर जाता है। तो ये जो किट के साथ अर्थ लगा होता है उस अर्थ का मसला होता है। इसको अर्थ लगाएंगे किसी भी जगह, बॉडी की किसी जगह भी आप लगा सकते हैं। अगर किट के साथ लगाना चाहते हैं तो किट के साथ भी लगा सकते हैं। अगर किट के साथ नहीं है लगा सकते तो इंजन की किसी जगह भी आप लगा सकते हैं। तो इसकी ये अर्थ की तार टूटी हुई है, जिसकी वजह से गाड़ी स्टार्ट भी नहीं हो रही। और इसका जो गैस और पेट्रोल का स्विच है तो ये आवाज़ दे रहा है। तो इसको अर्थ को लगाएंगे, लगाने के बाद फिर गाड़ी को स्टार्ट करके चेक करेंगे। इसका स्विच की भी आवाज़ भी चेक करेंगे। तो ये ज़्यादातर ये इसका अर्थ का प्रॉब्लम आता है। अगर आपका स्विच आवाज़ देना शुरू कर जाए चलते चलते, इसका प्रॉब्लम आ जाता है बाज़ गाड़ियों में। तो ये छोटा सा टॉपिक था, मैंने सोचा कि अपने दोस्तों के साथ ये चीज़ शेयर की जाए। तो इसका अर्थ लगा के फिर गाड़ी को चेक करते हैं जी। ये अर्थ हमने इसका लगा दिया। ये आप देख सकते हैं एक वायर का टुकड़ा लिया है। लेने के बाद इंजन की किसी जगह भी आप लगा सकते हैं। अगर ये टूटा हुआ है, अगर ये आपकी किट मुश्किल जगह पर है तो इजीली आप किसी जगह भी इसका कनेक्शन कर सकते हैं। ये अर्थ का प्रॉब्लम था। गाड़ी स्टार्ट करें। ये आप देख सकते हैं पहले गाड़ी स्टार्टिंग नहीं दे रही थी, तो अभी हमारी स्टार्टिंग बिल्कुल सही हो गई है और स्विच जो आवाज़ दे रहा था वो भी ठीक हो गया। ये छोटा सा टॉपिक था लेकिन बहुत काम की चीज़ थी, तो मैंने सोचा कि अपने दोस्तों के साथ ये चीज़ शेयर की जाए। तो ये गाड़ी हमारी स्टार्ट हो गई है। अब आपको बात सुना दें। ये आप देख सकते हैं पहले ब्लिंक कर रहा था, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी तो आवाज़ दे रहा था। ये अर्थ का प्रॉब्लम आता है। ये अभी अब गाड़ी हम स्टार्ट करेंगे। ये देख सकते हैं ये हमारी गाड़ी अब स्टार्ट हो गई है। अभी हम गैस और पेट्रोल पर कन्वर्ट भी कर रही है। तो ये छोटा सा टॉपिक था लेकिन बहुत काम की चीज़ थी। मैंने सोचा कि अपने दोस्तों के साथ ये चीज़ शेयर की जाए। अगर रास्ते में इस तरह का प्रॉब्लम आ जाए तो आप इजीली, इसका अर्थ का मसला होता है, आप इजीली हल कर सकते हैं। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे इसको लाइक करें, शेयर करें ताकि मेरे और दोस्तों को भी इसका फ़ायदा हो। तो अगली वीडियो तक मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।